ਬੇਟਾ ਜੀ ਤੁਹਾਡੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਭਾਵਨਾ ਲੈ ਕੇ ਆਈਆਂ ਨੇ ਸਾਡੀ ਨਮਾਣੇ ਜੱਥੇ ਦੀ ਪਾਛਾ ਤੇਰੇ ਦਰ ਦੇ ਕੋਕਣਿਆਂ ਸਾਡੀ ਅਰਦਾਸ ਸੁਣਿਓ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀਆਂ ਝੋਲੀਆਂ ਭਰ ਦਿਓ ਜੋ ਮੰਗੇ ਠਾਕੁਰੇ ਆਪਣੇ ਤੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਦੇਵਾ ਨਾਨਕ ਦਾਸ ਮੁਖ ਤੇ ਜੋ ਬੋਲੇ ਇਹਾਂ ਮੁਹਾਂ ਸੱਚ ਹੋਵੇ ਤੇ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਮੰਗੀਏ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਸਮਾਂ ਬੜਾ ਭਿਆਨਕ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਲਗਭਗ ਡੇਢ ਪੌਣੇ ਦੋ ਸਾਲ ਲੰਘ ਗਏ ਨੇ ਸਾਰੇ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਕਾਰੋਬਾਰ ਠੱਪ ਹੋਏ ਪਏ ਨੇ ਇੱਕਾਂ ਦੁੱਕਾਂ ਕੰਮਾਂ ਕਾਜਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਕੇ ਸਾਡੇ ਵੀ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੀ ਬ੍ਰੇਕ ਲੱਗੀ ਰਹੀ ਹੈ ਹੁਣ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਨੇ ਦੀਵਾਨਾਂ ਦੀ ਲੜੀ ਚਲਾਈ ਹੈ ਭਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸੰਗਤਾਂ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਤੇ ਕਰੋਨਾ ਵਰਗੀ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਬਿਮਾਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਕਈਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਧੱਕਾ ਹੀ ਹੋ ਗਿਆ ਵਿਚਾਰਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਧੱਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਗੱਡੀ ਚਾੜ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਤੇ ਇਹ ਕਰੋਨੇ ਦੀ ਭੇਟਾ ਬੜੇ ਬੜੇ ਗੁਰੂ ਕੇ ਲਾਲ ਚੜ ਗਏ ਉਹ ਮੇਰਾ ਦਿਲ ਪਾਟਦਾ ਹੈ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਭਾਈ ਨਿਰਮਲ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਬੇ ਨਾਨਕ ਦੇ ਘਰ ਦੇ ਗੰਧਰਵ ਰਾਗੀ ਜਿਹੜੇ ਕੱਤੀਆਂ ਰਾਗਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਣੀ ਦਾ ਕੀਰਤਨ ਕਰਨਾ ਜਾਣਦੇ ਸਨ ਉਹ ਵੀ ਕਰੋਨਾ ਦੀ ਭੇਟ ਚਾੜ ਦਿੱਤੇ ਗਏ ਧੱਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਤੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਮੇਰੇ ਛੋਟੇ ਵੀਰ ਯਾਨੀ ਕਾਰਜ ਸਿੰਘ ਜੀ ਪਿੰਡ ਰਾਲਾਚਾਲਾ ਵਾਲੇ ਇਸ ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਪੜਾਓ ਤੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਦੀਵਾਨ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰਸ਼ਨ ਕਰਦੇ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਉਹ ਵੀ ਸਾਡਾ ਵੀਰ ਅੱਜ 9 ਦਿਨ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਵਿਛੋੜਾ ਦੇ ਗਿਆ ਤੇ ਸਵੇਰੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਦੀ ਯਾਦ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਆ ਜੇ ਪੁੱਜਿਆ ਜਾਵੇ ਤੇ ਆਪ ਸੰਗਤਾਂ ਵੀ ਪਹੁੰਚਿਓ ਸੋ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਕਰੋਨਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ ਪੈਕ ਕਰਕੇ ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਨੂੰ ਭੇਜ ਦਿੱਤਾ ਇੱਕੋ ਪਿੰਡ ਤੇ ਇੱਕੋ ਕਵੀਸ਼ਰ ਜਥਾ 7 ਦਿਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਜਥੇ ਦੇ 2 ਸਾਥੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲੋਂ ਵਿਛੜ ਗਏ ਨੌਜਵਾਨ ਬੱਚੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਅੰਤਮ ਅਰਦਾਸ ਸਵੇਰੇ ਹੋ ਰਹੀ ਹੈ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਕਿਰਪਾ ਕਰਨ ਆਪਾਂ ਸਾਰੇ ਰਲ ਕੇ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ ਮਹਾਰਾਜ ਸਾਡੇ ਬੱਚੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਨੇ ਵਿਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਨੇ ਮੇਰਾ ਭਰਿਆ ਹੱਥ ਰੱਖਿਓ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਤੰਦਰੁਸਤੀ ਬਖਸ਼ਿਓ ਹੱਥ ਜੋੜੋ ਅਰਦਾਸ ਕਰੀਏ ਜਗਤ ਜਲੰਦਾ ਰੱਖ ਲੈ ਆਪਣੀ ਕਿਰਪਾ ਧਾਰ ਜਿੱਤ ਦੁਆਰੇ ਕੋ ਭਰਿਆ ਤਿੱਤੇ ਲਿਓ ਆਭਾਰ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸਾਰੇ ਸੰਸਾਰ ਦਾ ਭਲਾ ਕਰੋ ਤੇ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਮੰਗੋ ਪਿਆਰ ਨਾਲ ਆਖੋ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ ਆਇਓ ਹੁਣ ਆਪਣਾ ਮਨ ਜੋੜਿਓ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਤੇ ਢਹਿ ਕੇ ਮਾਤਾ ਗੰਗਾ ਨੇ ਮੰਗ ਮੰਗੀ ਮੇਰੇ ਪਿਆ ਮੇਰੇ ਪਤੀ ਦੇਵ ਮੇਰੇ ਰੱਬ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਤੁਹਾਡੇ ਦਰ ਤੋਂ ਆਇਆ ਸਵਾਲੀ ਕੋਈ ਖਾਲੀ ਝੋਲੀ ਲੈ ਕੇ ਨਹੀਂ ਜਾਂਦਾ ਤੁਸੀਂ ਮੂੰਹ ਮੰਗੀਆਂ ਮੁਰਾਦਾਂ ਦਿੰਦੇ ਹੋ ਤੇ ਕਿਰਪਾ ਕਰਕੇ ਮੇਰੀ ਝੋਲੀ ਵੀ ਭਰੋ ਮਹਾਰਾਜ ਮੇਰੀ ਜਠਾਣੀ ਮੇਰੀ ਵੱਡੀ ਭੈਣ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਔਂਤਰੀ ਕਹਿ ਕੇ ਮੈਨੂੰ ਸੱਦਿਆ ਬੁਲਾਇਆ ਹੈ ਸੱਚਮੁੱਚ ਹੀ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਔਂਤਰੀ ਜਾਵਾਂਗੀ ਮੈਂ 5ਵੇਂ ਨਾਨਕ ਗੁਰੂ ਅਰਜਨ ਦੇਵ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਦੇ ਚਰਨਾਂ ਦੀ ਦਾਸੀ ਤੇ ਇਹ ਮੇਰੇ ਸਤਿਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇ 5ਵੇਂ ਰੂਪ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਜੇ ਮੈਂ ਦੁਨੀਆ ਤੋਂ ਔਂਤਰੀ ਚਲੇ ਗਈ ਤੇ ਫਿਰ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਦਾ ਦਿਲ ਹੌਸਲਾ ਟੁੱਟ ਜਾਏਗਾ ਸਹਿਬਾ ਕਿਰਪਾ ਕਰ ਹੋਵੇ ਹੁਸਨਾਂ ਦੀ ਪਟਾਰੀ ਹੋਵੇ ਘਰ ਬਾਰ ਮਹਿਲ ਮਾਣੀਆਂ ਭਰੇ ਹੋਣ
लद्या हो पर जे ओदी गोद विच पुत्र नहीं खेड़दा ते हार शिंगार सियाने कहिंदे ओदा बिरथा जांदा। मेरे साहब ने भी बाणी विच कहा है गोरी सेती टुटे पतार अग्नि गंढ पाए लोहार पोती गंढ पवे संसार। जदों मेरे पातशाह दे चरणां ते अरदास कीती ना माता गंगा ने ते गुरु अर्जन देव साहिब सच्चे पातशाह चुप कर गए, कोई उत्तर कोई जवाब ना दिता। हजूर दे चरण परस के माता ने जात आई, मेरे साहब सतगुरु मैं तुहाडे चरणां दी दासी हाँ, मेरे साहब तुहाडे दर दी मंगदी हाँ, मेरे पातशाह कृपा करो पुत्र दी दात बख्शो। वेखो मेरे गुरदेव सच्चे पातशाह साध संगत जी सारे संसार दीआं साडीआं झोलियां भरन वास्ते, पर जिहड़ा दाता होवे अपने घर दे विच दाता नहीं बन सकता। मेरे पातशाह अपने सिखां नूं वडियाई देण लगे ने, कहण लगे गंगा जी तुहाडे घरे पुत्र ते हो सकदा है पर कोई संत महात्मा कोई बाबे नानक दा अन्न प्यारा सिख होवे तुहाडे वास्ते अरदास करे ते तुहाडे घरे रब पुत्र दी दात देवेगा। ये वचन हो गया, पर सिख किहड़ा लभे? मेरे साहब कृपा करके दसो मैनू सिख दा नाम लो, सिख दी दस पाओ किहड़े गुरु के सिख दे कोल जावां। मेरे पातशाह ने इशारा किया गंगा जी आओ, भीड़ दे विच बैठे ने ब्रह्म ज्ञानी बाबा जी बाबा बुढ़ा साहब गुरु नानक देव पातशाह महाराज जी के पहले सिख। याद रखना गुरु के सिखो, आपा गुरु के सिख गुरु के चरणों में बैठे हैं सिखी कमाने हैं। जे सिखी की कमाई करने की जाच ढंग तरीका सीखना हो ते बाबा बुढ़ा साहब के कोलों सीखिए, बाबे नानक की सिखी किवें कमाई जाती है। 12 साल की उम्र में बाबे नानक के चरणों में भाई बूढ़े के रूप में आए, मेरे पातशाह ने बचन सुन के आख्या बूढ़िया तू बूढ़ा नहीं, तेरिया ते गल्लां बाबे बुढ़े वालिया ने, तू तो सियाणिया वांगू बुढ़िया वांगू गल्लां करदा है, तू तो साडा बाबा बुढ़ा है। गज के आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। 1, 2, 4, 5 साल नहीं पूरे 125 साल बाबा बुढ़ा साहब की उम्र हुई है। 12 साल की उम्र में गुरु के सिख बने ते 113 साल गिणती दे बाबे नानक दी सिखी बाबा बुढ़ा साहब जी ने कमाई। इशारा होया गंगा जी भीड़ विच जाओ, बाबा बुढ़ा साहब जी कृपा करनगे अरदास करनगे रेख विच वेख मारनगे तुहाडे घरे रब पुत्र दी दात देवेगा। लो जी मेरे पातशाह ने जिवें दस्या माता जी ने रात नूं तैयारियां कीतियां, हलवाई मंग गए नाना नाना प्रकार के खाने तैयार होए, मिठरस खटरस मेल के छत्ती भोजन होम रसोई भाई गुरदास का वचन है। छत्ती प्रकार के भोजन माता जी ने तैयार किए, सोहने सोहने वस्त्र पहन लए, साध संगत जी गहना गट्टा पहन लिया, नाल गोलियां चाकरियां सेवादार दियां कुछ टहलिए गुरु के सिख नाल लै लै, रथां ते घोड़ियां ते साध संगत जी हो के सवार माता गंगा जी सज धज के नाल अज भीड़ दे विच बाबा बुढ़ा साहब जी के कोल गए ने। बाबा बुढ़ा साहब के हाथ में फड़िया रंबा दात्री, वो गुरु घर दियां गावां ते मझां दे वास्ते घा पट्ठा डक्का बना रहे ने। जदों साध संगत जी खड़का दड़का होया पहलां दियां मेलां खड़कियां, जदों गड़कार पिया इधर दे जनौर पशु पंछी उठ के दूजे बने दूजे तो तीजे बने, जदों खड़का दड़का होया धन बाबा बुढ़ा साहब जी की रसना तो एक सह सुभा बचन निकलिया। सियाने कहिंदे साधु बोले सह सुभाए, साधु का बोलिया बिरथा ना जाए। पता बिरथा क्यों नहीं जाता? श्री गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह तो पुछिए ये सच्चे पातशाह तेरे साधुओं का बिरथा क्यों नहीं जाता? ये साहब कहिंदे ने प्रभु जी बसे साधु की रसना, साधु की रसना ते रब का वासा है ते तां साधुओं का बोल कदे बिरथा नहीं जाता। बाबा बुढ़ा साहब जी ने पूछा भाई ये किधरों खड़के दड़के हो रहे ने, ये कौन आ रहा है? लागे खड़े सिख ने बड़े प्यार नाल आख्या बाबा जी एवं जापदा है जे मैं भुल ना जावां ते गुरु अर्जन देव पातशाह महाराज गुरु के महल आ रहे ने। ते बाबा बुढ़ा साहब सह सुभा बोले कहिंदे गुरु क्या नूं अज किधरों भजना पै गईआं। गज के आखिया सतनाम श्री वाहिगुरु। बाबा जी की रसना तो तीर चल गया, तीर साध संगत जिवें कमान विचों तीर चलिया वापस नहीं आता, एक पुल के हेठों पानी गया वापस नहीं आता, जबान के विचों निकली हुई गल वापस नहीं आती। ये साधुओं का वचन भी साध संगत जी सदा अटल होता है। बाबा जी का वचन हो गया, माता जी आए बड़े प्यार के नाल माता जी का सत्कार किया बाबा बुढ़ा साहब जी ने। साध संगत जी भोजन प्रशादा अगे टकया, बाबा जी प्रशादा छको
जो प्रशादा छकन लगे ते नाना नाना प्रकार के भोजन माता जी ने परोस के बाबा जी अगे रखे ते बाबा बुढ़ा साहब भी कहन लगे माता जी मैं ते तुहाडे घर दा जट बूट घा खोतन वाला कमला रौला जट आ जिहड़े खाने ने बना के लिया ते पढ़े लिखे लोगों के छकन वाले अमीर के खाने ने माता जी मैं तुहाडे घर दा गरीब घा खोतन वाला सिख साध संगत जी जिनी क लोड़ सी प्रशादा भोजन बाबा बुढ़ा साहब ने छक लिया भोग लाया माता जी ने पुत्र की जाचना की। बाबा बुढ़ा साहब जी ने हाथ बन के आख्या मां दाता देने वाले ते तुसी आप हो तुसी गुरु अर्जन देव पातशाह दे महल हो माता जी मैं ते आप तुहाडे दर दा मंगदा जे मैं किते पुत्रां दीआं दातां देण वाला होवां ते आ रंबा ते दाती लैके घर खोलता फिरां गज के आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। बाबा जी दे कोलों वचन लैके सत संगत जी माता जी वापस अपने घर विच अमृतसर सिफती दे घर विच आ गए। गुरु अर्जन देव पातशाह आए उन्होंने पूछा प्यार नाल गंगा जी बाबा जी दे कोल गए सब भीड़ विच बाबा जी ने की वचन दिता कहिंदे माता जी का हिरदा अगे दे नालों पहलों नालों में अत्यंत दुखी हो गया नेत्र रो रो के अखां विचों पानी खत्म हो गया मेरे पातशाह दे चरणां ते जा के कहन लगे गुरदेव पुत्र की दात तां की मिलनी सी पर बाबा बुढ़ा साहब जी की रसना तो वचन निकलिया भाई गुरु क्या नूं किधरों भांडां पै गईआं ने ते गुरु अर्जन देव पातशाह हस के कहन लगे माता माता गंगा नूं कहन लगे कर्मां वालीए भोलीए इत्थे ब्रह्म ज्ञानियों का जिहड़ा बोल तीर चल गया वा इत्थे भाजणा एक दिन पै के रहणगीआं गज के आखो सतनाम श्री वाहिगुरु। मेरे साहब मैं भुल गई माता जी नूं पातशाह कहन लगे गंगा भोलीए जदों किसी के कोलों मंगण वास्ते जाइए ना मंगण ते मंगतिआं वाला रूप धार के जाइदा उच्चे हो के नहीं जाइदा वड्डे हो के नहीं जाइदा तू तो शाही खाठ पात नाल गई सा इस तरह दाता थोड़ियां मिलदियां ने नीवे हो के निमाणे हो के नताने हो के मेरे पातशाह महाराज जी के दर ते जाइए ते सच्चे पातशाह निमाणिआं नूं मान दिंदे ने नताणिआं नूं तान दिंदे ने ते बाबे नानक दा दर न्योटिआं दी ओट ते न्यासरिआं दा आसरा है। भोलीए जे कितें संतां साधुआं दे कोल जाणा होवे ते माण हंकार लै के नहीं जाइदा नीवे हो के छोटे हो के जाइदा सच्चे पातशाह मैं भुल गई जे कितें अज कल कोई माता हुंदी ना ते साध संगत जी हो सकदा सी अगे कड़वा कौड़ा बोल बोलदी पर धन माता गंगा जी हथ बन के कहिंदे पातशाह मैं भुल गई मैं माणी हाँ मैनूं जात दसो मैनूं ढंग तरीका नहीं मैं किवें जावां सच्चे पातशाह गुरु अर्जन साहब कहिण लगे गंगा भोलीए आप सण के सी इशनान करो अपने हथां दे नाल चक्की पियो और कणक ते छोलियां दा आटा दलो आटा पी के मिस्सा आटा और रात नूं जाग लाओ दुध नूं अपने हथीं दुध रिड़को मक्खन दा पेड़ा कढो लस्सी दा मग्गा लाओ मिस्से प्रशादे पकाओ नंगे पैरी चल के निमाणे हो के धन बाबा बुढ़ा साहब जी दे चरणां विच जाओ गंगा जी बाबा बुढ़ा साहब कदे नहीं मोड़नगे बाबा बुढ़ा साहब जी दयालु कृपालू ने जरूर अरदास करके कृपा करनगे सत वचन आख्या माता गंगा जी सारी रात सुते नहीं उन्होंने सण के सी इशनान किया अपने हाथों के नाल चक्की पीसी आटा मैदा तैयार किया सात संगत जी अमृत वेले लगी हुई दुध नूं जाग माता ने मधानी रिड़कनी पाई है नाल रसना तो माता जी बाणी पढ़ते ने ते हथां दे नाल बाबा जी वास्ते प्रशादा तैयार करते ने एक मग्गा सोहनी लस्सी का भर लिया एक मक्खन का पेड़ा कढ लिया एक कुजा दही का लै लिया गंढा लै लिया अचार लै लिया ते जो के कढ के सात संगत जी प्रशादे तैयार किए। मेरा ख्याल आ भई अज मेरिया भैणों नहीं पता होना छोटिया भैणों जिहड़ियां वड्डियां मेरिया मावां वड्डियां भैणां बैठियां ने उन्होंने हो सकता पता हो भी जोगे की होंदे ने अज सात संगत जी साडियां धीआं बच्चियां नहीं पता भई जोगे किहनूं कहिंदे आ सात संगत जी माता जी ने बड़े प्यार दे नाल जोगे कद कद के प्रशादे परौंठे मिस्से प्रशादे तैयार किए नंगे चरनी एक दासी सेवादार ने नाल लिया माता गंगा जी पाणी पढ़ते पढ़ते 20-25 किलोमीटर की बाट मका के भीड़ के विच गए। ये भीड़ बाबा बुढ़ा साहब ये भीड़ किवें बनी सात संगत जी भीड़ नाम एक जंगल एरिए दा है ये जिहड़ी धरती है 84 कमा जमीन है सचखंड हरिमंदर साहब की जगह यह भी भीड़ वाली धरती के नाल 84 कमा जमीन इतिहास कहिंदा जदों अकबर बादशाह बापू अमरदास गुरु
अमरदास पातशाह के चरणों में गोइंदवाल की धरती से आया तो उन्हें अकबर पातशाह ने पंगत में बह के प्रशादा छकिया ये दुख दूर हो गए हाथ जोड़ के कह लगा सच्चे पातशाह जिहड़ा लंगर चलता है ना कृपा करो मेरे वालों चला दिओ महाराज मैं खुली माया अरदास करवाउणा कि लंगर मेरे वालों चलाओ धन गुरु अमरदास पातशाह कह लगे अकबर पातशाह यह लंगर जे तेरे कले वालों चल गया तो फिर यहोजा आनंद यहोजा नज़ारा लंगर का नहीं आना यह लंगर गुरुदार ही रहेगा यह तो तेरा पातशाह का लंगर पातशाह ही लंगर हो जाएगा पातशाह फिर किवें साहब कह लगे ये बाबे नानक दे गुरसिख किरत विरत कर धर्म की हथों दे के भला मनाए ये लोग पसीने की सिख मेरे कमाई करते हैं वो दसवंध कढ़ते हैं तो वो की कमाई का दसवंध थोड़ा थोड़ा गरीब अमीर सिख लिया ने जो अकतरताई करके लंगर प्रशादा पकता है तो बाबे नानक नूं भोग लगता है वो बन जाता अमृत प्रशाद इस करके बादशाह तेरे कले वालों लंगर नहीं चल सकता फिर सच्चे पातशाह सेवा बख्शो महाराज साहब जी ने इनकार किया ते इन्हें चिर नूं तकिया बीबी भानी गुरु अमरदास पातशाह महाराज की बेटी सपुत्री बीबी भानी आए अकबर पातशाह हाथ जोड़ के कहन लगा महाराज फिर मैं तुहाडे नां ते कुछ नहीं कर सकता पर बीबी भानी का मैं ते छोटा वीर आ मेरी वड्डी भैण आ ते भैणां भरावां दा रिश्ता नाता हुंदा है मैं अपनी भैण नूं तां कुछ प्यार भेटा दे सकदा है ना सच्चे पातशाह राजी हो गए राजा विच ते ये 84 कमां बीबी भानी दे नाम ते पटे अज भी उसे तरह तुरे आउंदे ने गज के आखो सतनाम श्री वाहिगुरु उत्थे मेरे बाबे नानक दे घर दा माल डंगरिया ते सांभ संभाल करन वास्ते ड्यूटी धन बाबा बुढ़ा साहब दी लाई है माता गंगा जी नंगे चरण चल के गए ते बाबा बुढ़ा साहब दे पहलों ही सात संगत जी अमृतसर शहर वाल तकदे ने जदों एक खेत पैंदा रह गया बाबा बुढ़ा साहब दी निगाह पई मेरे माता जी आ रहे ने धन बाबा बुढ़ा साहब जी रंबा दात्री उत्थे छड्या जट्टां वाला बाबा बुढ़ा साहब जी दौड़ के गलवांडी गए सब तो पहले माता गंगा के चरणों के नतमस्तक हो हाथ जोड़ के मत्था टेकया फिर माता गंगा के सिर तो पत्ता प्रशादा उतारिया पकड़िया ये बड़े प्यार के नाल बाबा बुढ़ा साहब बैठे बाबा बुढ़ा साहब जी बड़े प्रसन्न चित नजर आए कह लगे मां ये तो मामा ही जानदियां ना पुत्रां दे दुख नूं मेरी मां मैनू भुख बड़ी लगी सी मैं सोचता सां मेरी मां जरूर मेरे वास्ते प्रशादा लेके आएगी लिया मेरी मां मैनू प्रशादा छकाओ माता गंगा जी ने खोल के जो प्रशादा परोस के थाली परोस के अगे रखिया सात संगत जी अचार गंढा मक्खन का पेड़ा दही लस्सी मेरे पातशाह ने अगे तकाया ते धन बाबा बुढ़ा साहब जी ने पहले सब तो एक गंढा पकड़िया इस गंढे नूं बाबा बुढ़ा साहब जी ने अपने गोडे ते रखिया मार के पुत्ता पार करके गंढा तोड़िया गंढे दे विचों छोटी जी गुली सात सिंह जी बुड़ के बाहर जा पई है आओ तको धन बाबा जी बाबा बुढ़ा साहब नाले प्यार दे नाल गंढा भरदे ने नाले प्रशादा छकदे ने ते नाले बाबा बुढ़ा साहब जी अरदास करदे ने साधु बोले सहज सुभाए साधु का बोलिया बिरथा ना जाए धन बाबा बुढ़ा साहब गुरु प्यारे अन्न सिख जिवें मेरा दे खजाने बाबा बुढ़ा साहब ने खोले ते माता गंगा दे वास्ते एक पुत्र दी दात वास्ते रब अगे अरदास कीती एक कली दी ट्यून नवे रंग नवे अंदाज विच तुहाडा बच्चिआं दा ढाडी दा तां इहो अर्ज करदा होए
बाबा जी अज तक शरीक बोलिया मारते ने गुरु अर्जन देव ते गंगा ने दुनिया तो अंतरे तुर जाना इन्हां दे घरे कि औलाद होनी है ये गुरु घर के महिला माड़िया के हरिमंदर के मालिक असी बनांगे धन बाबा बुढ़ा साहब जी नाले गंढा भन्नदे ने नाले प्रशादा छकदे ने नाल नाल मेरा दे वचन प्यार दे वचन करदे ने ओ माता भोलीए कौन कहिंदा है मेरी मां ने दुनिया तो औत जाना है मेरी मां गुरु नानक साहब महाराज जी का बड़ा वड्डा खजाना है बड़ा वड्डा घर आ मेरी माता नूं सच्चे पातशाह महाबली जोधा पुत्र दिओ मां तेरे पुत्र दी लहिंदे तो चढ़दे तक दुनिया के लोग आन कान मनणगे मां तेरे पुत्र दे सिर ते छतर चलेगा मेरी मां तेरा पुत्र देख ते तेग दा धनी होवेगा तेरा पुत्र शेरां दे शिकार करेगा वेख मेरी मां जिवें मुक्का मार के असीं गंढा भन्निया तेरा पुत्र जालबां दे सिर भन के रख देवेगा अरदासा कीता ते सात संगत जी प्रशादा छके अरदास करदे ने बाबा बुढ़ा साहब जी दादा दाता एक है सब को देवन हार ते दिल टोट ना आवई अगंत भरे भंडार सखी दे संतोखी खाए नानक दर दीदार समाए दाना पानी सतगुरु तुहाडा ते तेल पानी इन्हां सिखा सेवकां दी माता दी लेखे चलायो माता जी नूं सच्चे पातशाह पुत्र दी दात बख्शो ते पुत्र भी सतगुरु आप जैसा होवे नानक नाम चढ़दी कला तेरे भाणे सरबत दा भला लो प्यारियो हुण माता जी दी बाबा जी धन बाबा बुढ़ा साहब जी की अरदास किवें दरगाह विच प्रवान हुई किवें माता गंगा दी कुख नूं साहब ने भाग लाए ये आप हुण प्यार दे नाल इतना सरवण करांगे मैं बहुत धन्यवाद करता है मेरे आदरणीय प्यारे वीर सो अपने बच्चों नूं बेअंत सारा इनाम प्यार दे गए ने जिन्हां दे विच सत्कारयोग वीर सरदार गुरभेद सिंह जी भेजी चक्की वाले सरदार अवतार सिंह जी भंगू साहब पटियाले वाले सरदार प्यारा सिंह जी सरदार सतनाम सिंह जी मास्टर साहब अते सरदार गुरचरण सिंह जी करियाने वाले सरदार गुरदेव सिंह जी लाली भाजी इन्हां सारे वीरां ने खुश होके स्पैशल तौर पर अपने बच्चियां दे धियां दे ढाडी जत्थे नूं प्यार दे के नवाजिया है ये सारे सज्जन सारे सेवादार श्री गुरु ग्रंथ साहिब सच्चे पातशाह महाराज दे सुख आसन सेवा कमेटी वाले प्यारे ने सात संगत मैं इन्हां वीरां नूं वधाई दित्ती आण के वधाई सात संगत जी असीं भी बैठे हाँ असीं भी बाहर नहीं गुरु घर विच गुरु दरबार विच गुरु चरणां विच सात संगत जी झूठ नहीं बोलना क्योंकि बहुते गुरु घरां दे विच जदों अमृत वेले प्रकाश होंदा है ना सच्चे पातशाह दा ते चौर बरदार भी हाजिर नहीं होंदा कला ग्रंथी सिंह पातशाह दा प्रकाश करदा है शामां दा टाइम होवे ते गुरु का वजीर सोदर दी चौंकी रह रहा साहब दा जाप करके कला ही सुख आसन कर जांदा चौर बरदार भी नज़र नहीं आता ये मेरे वीर गुरु के सिख भागा वाले हो बधाई दे पात्रो इस तरह जुड़े रहो अरदास करिए सच्चे पातशाह इन्हां सारे वीरां नूं भैणां नूं गुरु के सिखां नूं अपने चरणां दे नाल जोड़ के रखियो अमृत वेले भी सच्चे पातशाह दा जदों सोहणा प्रकाश हुंदा है ते उदों ही साध संगत जी गूंजा पैण आ दीवान साडा जदों आरंभ होया ते पहलो सिमरन हो रहा सी ते सिमरन वाहिगुरू दा सिमरन वाहिगुरू गुरु मंत्र है जप होमे कोई श्री गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह तों पुछिए महाराज कोई भी दुख कोई भी बीमारी ते कोई भी रोग दुनिया दा रोग ते कोई भी नहीं चंगा कोई भी क्योंकि रोगी बंदा सात संगत जी कितें बेचारा खुश थोड़ा हुंदा है रोग दुनिया दा कोई भी होवे ओ चंगा नहीं पर सच्चे पातशाह गुरु ग्रंथ साहिब महाराज जी कृपा करके दस्यो भई सब तो माड़ा भैड़ा रोग बुरा रोग केड़ा ते गुरु ग्रंथ साहिब पातशाह मोहर ला के कहिंदे ने नानक होमे रोग बुरा सब तो बुरा रोग होमे दा हंकार दा है ते सात संगत जी होमे हंकार दा जे इलाज करना होवे भैड़े रोग दा बुरे रोग दा ते फिर इहदी दवाई कहड़ी है ते भाई गुरदास साहिब जी दे कोलों पुछिए ते भाई गुरदास मोहर ला के कहिंदे ने वाहेगुरु गुरु मंत्र है जप होमे खोई प्यारे वाहेगुरु का सिमरन कर ते तेरे होमे दा हंकार दा नाश हो जाएगा आराम आ जाएगा हुणे साडे वीर रल के वाहेगुरु का सिमरन कर रहे सन ते मेरे कन्नां विच आवाज आ रही सी जदों वाहेगुरु का जाप जपिया ते एकदम ही मन सात संगत जी हरिमंदर साहब चला गया
जो अमृत वेले गुरु धन गुरु ग्रंथ साहब पिता जी कोठा साहब अकाल तख्त साहब तो हरिमंदर साहब आते ना पालकी साहब के सोने की पालकी के उदो इस चाल के उत्ते गुरु के सिख वाहगुरु का सिमरन करते हैं जिहड़ी चाल से ये गुरु के सेव गुरु के सेवादार करते हैं इस तरह ही सच्चे पातशाह सानू सारयां नू जोड़ी रखन एक बारी सारी संगत प्यार नाल आखो जी सतनाम श्री वाहिगुरु आओ सरण करो मेरे पातशाह का वचन बिरथी कदे ना हो गई जानकी अरदास नानक जोर गोबिंद का पूर्ण गुणदास ते बाबा बुढ़ा साहब जी ने सोधिया अरदासा किसी अदीब शहर का कथन वो कहता खुदा मंजूर करता है दुआ जब दिल से होती है मगर मुश्किल तो यही है बड़ी मुश्किल से होती है जान बन के अरदास करिए ते प्रवान होती है पर जान साडे कोलों बनिया नहीं जाता साडे वास्ता रोग ही नहीं बाबा फरीद जी ने बड़ी टिकाने की कही है फरीदा जा तू मेरा होए रहे हैं सब